हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपाण स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं पॉलिटिकल साइंस का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, जो कई क्लास के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज का जो है महत्वपूर्ण टॉपिक क्या है। असम मेजरिंग टेकन बाय द इंडियन गवर्नमेंट टू द चेक एनवायरमेंटल पॉल्यूशन। देयर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक अराइव हियर, अ फर्स्ट ईयर एनवायरमेंटल कोड। स्पेशल कोड आर बिगेन सेट अप टू द इंश्योर स्पीडली जस्टिस of the poor against the factory that have polluted the environment. There is a most important false here. Environmental friendly product. The government is setting a establishment of standing for all product in the market. Those which meet this standard of the production and the perform will be given to a label of excellence like a SI mark. There is also false. The unleading of petrol. There is unleading petrol here as refineries are begin to proceed to make their petrol leads free. There is also is a most important false. India's petrol has a highest lead contents and which create a major pollution through the automobile. The next point is a ban of the harmful pesticide. There is a most important false here of harmful pesticide use of very large amount for the Indian agriculture. There are 8 chemical pesticides of DDT and BHC is adenine and methylene are the main culprit that has been to the isolated, and there are no plan to replace them with the safe bio pesticide. And the next year National Best Management Counseling, the main task is to convert to 40 million ton of the flash that lies of mountain near a thermal power plant into brick of city and garbage into energy of a sewage into fertilizer. And next year, a public liability of insurance. The make of the mandatory for all companies to take out of public liability insurance will be paid off 48 hours. The next topic is a pollution by the motor vehicle. Anti-pollution measuring against to the motor vehicle are began strictly in force. Vehicle not be endurance to be standard prescribed or fined heavier and many even to the asked to be off the road. The next year, hotel near Sure. Action has been taken against a large number of hotels which is the encourage of the beach as a flagrant violation of law. And next year, National River Action Plan. There is a national, here is a National River Action Plan. The proposal is to be a set of the National River Authority which will be planned policy for water use and waste management at the national level. There is a most important here. The next area is Solar Energy Commission. Since there is an energy sector is a major polluter, the idea is to be create a decentralization energy at the village level instead of multiplying the is a mainstream producer. And the next year is a no smoking in a public place. A ban in a proposed to smoking in a public place, the Delhi government has taken to the lead in this direction. यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है अंतिम पॉइंट, जिसमें पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए भारत सरकार द्वारा किए गए कुछ उपाय हैं। देखिए, भारत सरकार ने बहुत से उपाय किए हैं, लेकिन ज़मीनी हकीकत कुछ और है। मैं कई बार कह चुका हूँ कि सिर्फ ये किताबी बातें होती है, सच्चाई में वो सारी रूल रेगुलेशन को धज्जिया उड़ाते हुए जो है आम नागरिक देखने को मिल जाएगा, या बड़े बड़े लोग भी इसको धज्जिया उड़ाते हुए आपको नज़र आ जाएंगे। सिर्फ आप जो उस समय क्या करोगे, कोसोगे और कुछ भी नहीं कर पाओगे। पहली बात तो यही आता है कि पर्यावरण अदालत। देखिए, पर्यावरण के लिए बहुत से अदालतें बनाई गई है। पर्यावरण का प्रदूषण करने वाले फैक्ट्रियों के विरुद्ध तेजी से न्याय दिलाने के लिए विशेष अदालतों का गठन किया जा रहा है। अगर ये बात मैं अगर सच मानूं कि इसमें जो है पर्यावरण अदालतें बनाई गई है और बहुत जल्दी न्याय दिलाई जाती है, तो क्या आज जो नदी इतनी प्रदूषित हो रही है और बड़े बड़े फैक्ट्रियों से जो गंदगी निकल रही है, क्या इसके लिए अदालत नहीं है? क्या इस पर अदालत ने कोई रिएक्शन नहीं लिया? कहते हैं दिन प्रतिदिन जो है नदियाँ दूषित होती चली जा रही है। तो पहली बात तो अगर देखा जाए तो कई मानने में कहते हैं ये अपने आप को संतुष्टि देने के ही जो विचारधारा से लिखी गई है। दूसरी बात ये बताई जा रही है कि पर्यावरण हितैषी उत्पाद। देखिए, हितैषी सरकार
बाजार में बिकने वाले उत्पादों के लिए जो है सख्त नियम लागू कर रही है। इन मानकों पर जो है खरा उतरने वाले उत्पादों को उत्कृष्ट प्रमाण पत्र जैसे ISI मार्क दिया जाता है। दोस्तों ये बात भी आपको क्या लगता है कि ये सही है क्या? आपको जो भी सामान बाजार में मिलता है क्या सभी जो है ओरिजिनल होते हैं? आपको मालूम ही होगा कि आज डुप्लीकेट की भरमार है। आज जिस दुकान पे चले जाओ, जहाँ चले जाओ, उसमें आधे से अधिक प्रोडक्ट जो होंगे डुप्लीकेट होंगे। फिर सरकार यहाँ पर क्यों कह रही है कि हम ISI मार्क लगा के जो है अच्छे से अच्छे प्रोडक्ट बनाने के प्रमाण पत्र देंगे? कहते हैं अगर सरकार जमीनी हकीकत में अगर चेक करे तो इसका जो है पूरा पोल खुल जाएगी। और आपने आए दिन टीवी में न्यूज़ में देखते ही होंगे कि आए दिन जो है सरकार लाखों टन जो होती है घी पकड़ती है, लाखों टन जो है डुप्लीकेट सामान पकड़ती है। तो इसको मैन्युफैक्चर करने का जो है परमिशन किसने दिया? इतना इतना बड़ा बड़ा फैक्ट्री किसने लगाने के लिए परमिशन दिया? तो ये सारी बातें जो है यहाँ पर सिर्फ एक मिथ्या बात साबित हो रही है। उसके पश्चात आता है पेट्रोल को शीशा युक्त करना। देखिए ये बात भी कई जगहों पर मिथ्या सिद्ध ही होगी। अगर आपने पेट्रोल भरवाने जाते होगे तो उसमें जो है लीड होना एक स्वाभाविक बात बन गई है। तेल शोधक कारखानों में शीशा युक्त पेट्रोल बनाने के प्रेरित किया जा रहा है और भारतीय पेट्रोल शीशा की मात्रा अधिकतम होती है जो कि मोटर गाड़ियों के लिए माध्यम से अधिक धुआं फैलाते हैं। देखिए दोस्तों कहते हैं आज के समय में देखोगे तो ये बात भी काफ़ी हद तक सिद्ध नहीं होता है कि आज जो है पेट्रोल जो है शीशा मुक्त हो। कई जगह पेट्रोलों पर भी शीशा मुक्त जो है पेट्रोल डालने के प्रावधान है और इससे जो है प्रदूषण फैलना भी एक आम सी बात बन गई है। उसके बाद है हानिकारक कीटनाशक का प्रतिबंध। देखिए ये बात भी कई मानने में झूठ साबित हो रहा है क्योंकि अगर आप देखोगे तो बड़े बड़े किसान जो होते हैं पेस्टिसाइड ही यूज़ कर रहे होते हैं और ये धड़ल्ले से यूज होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते हैं ये सरकार भी जानती है लेकिन इसमें कानून भी बनाई गई है। कहते हैं 8 रासायनिक कीटनाशक जैसे DDT हो गया, BSC हो गया, एडिन और मेथिलीन शामिल है को बाजार से हटा दिया गया तथा इसके स्थान पर जो है सुरक्षित जैविक कीटनाशक लाने की योजना है। देखिए कहते हैं DDT जो है आज के समय में भी डाला जाता है और हमेशा डाला ही जाएगा। कहते हैं उत्पादन के लिए इन चीज़ों का उपयोग किया जा रहा है। सरकार यहाँ पर रूल रेगुलेशन बेसिकली बना दिया है कि इसको जो है हटा दिया गया है, इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। प्रतिबंध तो लिफाफे में भी लगाई गई है, प्रतिबंध तो शराब पे भी लगाई गई है। तो क्या ये बंद हो चुके हैं? नहीं, इसका जो ज़मीनी हकीकत आप सबको पता है, इसमें बताने के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है। राष्ट्रीय कूड़ा प्रबंधन परिषद, देखिए इसका मुख्य कार्य 40 मिलियन टन जो है फ्लैश ऐश को जो है कि थर्मल प्लांट के निकट पहाड़ों के रूप में पड़ी है, ईंटों तथा शहर के कूड़ा करकट के ऊर्जा में और सीवर के मल को उर्वरक में परिवर्तन करना। देखिए ये बात बताई जा रही है कि राष्ट्रीय कूड़ा प्रबंधन परिषद, मैंने कुछ दिन पहले ही न्यूज़ में सुना था कि दिल्ली में जो है कूड़ा का ढेर चारों तरफ लगा हुआ है और जो वहाँ की सरकार है वो पिछले सरकार पर दोष थोप रही है। तो ये सच्चाई क्या है? क्या ये बात झूठ है कि सच है? ये आपसे अधिक अच्छा कोई नहीं जानता होगा कि कूड़ा प्रबंधन राष्ट्र स्तर पर किस प्रकार हो रही है और सरकार जो है एक दूसरे पर सिर्फ आरोप प्रतिरोप लगा रही है। उसके पश्चात है पब्लिक प्लास्टिक इंश्योरेंस, देखिए जन दायित्व बीमा, इसके अंतर्गत सभी कर्मचारियों के लिए 48 घंटे में पब्लिक जो लाइबिलिटी इंश्योरेंस का भुगतान करना कानूनी रूप से अनिवार्य कर दिया गया है। मोटर वाहन द्वारा प्रदूषण, कहते हैं मोटर वाहनों द्वारा प्रदूषण फैलाने के विरुद्ध प्रदूषण विरोधी अभियान को भी सख्ती से लागू किया जा रहा है और निश्चित मानदंडों का पालन न करने वाले वाहनों पर भारी जुर्माना भी हो सकता है। अगर ये बात अगर सच है तो अगर आप देखिएगा कोई भी रोड पे जाके तो वहाँ पर कोई ना कोई जो है वाहन प्रदूषण फैलाते हुए नज़र आएगा। तो वहाँ पर पुलिस जो है आपको ट्रैफिक पुलिस भी नज़र नहीं आएगी, न सरकार के कोई रूल रेगुलेशन नज़र आएंगे। ये लोग धड़ल्ले से जो है पोल्यूशन फैला रहे होते हैं और सभी जो है आंखें बंद करके देख रहे होते हैं। दोस्तों मेरा यहाँ पर इन शब्दों का खंडन करना नहीं है, मेरा सिर्फ उद्देश्य ये है कि सरकार इस पर जागे और जो है सख्ती से कदम उठाए, न कि किताबी बातों पर जो है लोगों को दिलासा दे। कहते किताबी बातों का दिलासा देने का समय नहीं है, आज सख्त सख्त कदम उठाने की ज़रूरत है जिससे हमारा पर्यावरण जो है काफ़ी हद तक सुरक्षित रह सके। अगर पर्यावरण सुरक्षित नहीं रहेगा तो आने वाला भविष्य के लिए भी जो है कहते हैं स्वच्छ हवाएं और अच्छे वातावरण नहीं मिल पाएगा। अगली पॉइंट है समुद्री तट के निकट होटल, ऐसे होटलों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई की गई है जो कानून की अनदेखी करते हुए समुद्री तट पर अतिक्रमण करते हैं। क्या ये बात आपको लगता है कि सत्य सिद्ध है, सत्य बात बताई गई है? आज बड़े बड़े होटल जो है समुद्र के किनारे ही बनाई गई है और वहाँ पर धड़ल्ले से अतिक्रमण होता है, इवन कि सरकार के जो है नाक के नीचे ही होता है, लेकिन फिर भी सरकार जो है आंख बंद करके बैठी होती है क्योंकि उनके पास जो है पैसे की ढेर पहुँच जाती है। तो ये आप भी समझदार हो और हर कोई जानता है
कि समुद्री तट के निकट जो है होटल में जो है कबकाई मानव में जो है अतिक्रमण किया जा रहा है। राष्ट्रीय नदी का कार्य योजना, देखिए राष्ट्रीय नदी प्राधिकरण बनाने का प्रस्ताव है जो राष्ट्रीय स्तर पर जल प्रयोग एवं कूड़ा प्रबंधन के लिए नीति बनाएगा। ठीक है, देखिए नीति बनाने की जो बात बताई जाती है वो बहुत मुझे मिथ्या इसलिए लगती है क्योंकि मैं बहुत दुखी हूँ। आपने देखा होगा कि यमुना नदी जो है सबसे अधिक प्रदूषित है, वहाँ तो कूड़ा करकट का ढेर लगा हुआ है। गंगा का भी हाल वही है, यमुना का भी हाल यही है, सबका हाल वही है। तो यहाँ पर जो है ये बताते हैं कि हमने बहुत सारे रूल रेगुलेशन बना रहे हैं, तो उसका क्या हो रहा है? क्या सिर्फ ये किताबी बातें हैं? तो ये बहुत बड़ी विडंबना है दोस्तों, बहुत बड़ी सोच वाली बात है कि सिर्फ ये बातें जो होती है इसमें योजनाएं बनाई जाती है लेकिन योजना का रिगार्डिंग कोई भी कदम नहीं उठाया जाता है। यदि बात करें यहाँ पर सौर ऊर्जा आयोग की, तो कहते हैं ऊर्जा स्रोत प्रदूषण फैलाने का मुख्य कारक होती है, यानी इसलिए जो है मुख्य ऊर्जा स्रोत को बढ़ाने के स्थान पर ग्रामीण स्तर पर जो विकेंद्रित ऊर्जा निर्माण की योजना बनाई गई है। तो ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आ जाता है। उसके पश्चात जो अंतिम पॉइंट है, सार्वजनिक स्थल पर धूम्रपान निषेध। देखिए ये भी बात मुझे बहुत मिथ्या ही सिद्ध लग रही है क्योंकि सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान निषेध करने का प्रस्ताव रखी गई है और सब जगह लगाई भी जाती है, धूम्रपान करना मना है, थूकना मना है, लेकिन ये सारे चीज़ें आप देखोगे कि वही सब रूल रेगुलेशन का धज्जिया उड़ रहा होता है। दिल्ली सरकार ने इस दिशा में अग्रणीय भूमिका निभाई है एवं इसे लागू भी कर दिया है। कहते हैं लागू तो हर जगह पे है, हर जगह सिस्टम है, लेकिन इसका लोग माने तब ना। मैं यही बात यहाँ पढ़ने और समझने से यही बात साफ हो जाता है कि सरकार ने रूल रेगुलेशन तो बनाई है लेकिन सख्ती इसमें नहीं दिखाई है। लेकिन यहाँ पर सरकार को दोष देना कदाचित उचित नहीं होगा क्योंकि इसमें जनता को भी समझदार बनना जरूरी है। मान लीजिए कहीं निषेध है, लिखा हुआ है कि आप वहाँ पर तमाकुल नहीं खा सकते, चाहे बीड़ी सिगरेट नहीं पी सकते, जनता का यह फर्ज बनता है कि वहाँ से दूर चले जाएं। ठीक है, क्योंकि सरकार ने अगर रेगुलेशन बनाई है तो आपको भी उसको निभाना पड़ेगा क्योंकि तभी आप भारत के अच्छे नागरिक कहलाओगे। तो सरकार सिर्फ रूल रेगुलेशन बनाती है लेकिन इसका पालन तो आम जनता को ही करना पड़ता है। तो आम जनता अगर जागरूक हो जाती है तो देश की भलाई सुनिश्चित भी हो जाती है।